أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا لهم به من علم ولا لآبائهم إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث يا صفا الله إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا سَعِيدًا جُرُزًا سبحان الله وبحمده صدق الله العظيم تعریفاں جنیاں بھی ہو سکدیاں نے سب اللہ واسطے اللہ پاک تو سوا کوئی تعریفاں دے لائق نہیں تعریفاں ساریاں اسے دیاں جن دی بادشاہی لہو الملک و لہو الحمد بادشاہی بھی اسے دیے تے تعریفاں بھی سب اسے دیاں اللہ سبحان اللہ مخلوق دیا تعریفاں نہ کرو خالق دیا میں تعریفاں کرو اللہ مخلوق ساری فانی تے خالق الحی القیوم ہمیشہ ہی زندہ رہنے والا تھے ہمیشہ ہی قائم رہنے والا اللہ نہ اس دی کوئی ابتدا نہ اس دی کوئی انتہا اللہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم تمام تعریفاں اس اللہ واسطے نے جن نے اپنے بندے اتے کتاب اتاری اللہ بندہ کیڑا حضرت محمد
ते ऐसी किताब उतारी जिंदे विच कोई वल वेंग नहीं, अल्लाह कदे वास्ते लियुंज़िर अब्बासन शदीदन मिन लदुन अल्लाह, ताकि डरावे सख्त अजाब तो जड़ा उनकी तरफ आवन वाला अल्लाह। ये अल्लाह की किताब अल्लाह के अजाब तो डरावन वास्ते आई है, अल्लाह पाक तो डर जाओ, अल्लाह का अजाब शदीद सख्त अजाब है। अल्लाह पहला अजाब जान कंदन का 360 जोड़ा चो जान निकलेगी, बंदे दे जुस्से विच 360 जोड़ ने, हर जोड़ विचो जान निकलनी है, ते हर जोड़ उते इनी तकलीफ होवेगी जिवें तलवार वजदी है। गोया मरन वाले नू इनी तकलीफ हुंदी है जिवें 360 तलवारां किसे दे जुस्से ते वजण। अस्तगफिर ते कबर वाली काटी जिथे अल्लाह पाक तो सिवा कोई मददगार नहीं, अल्लाह नबी अलैहि सलात व सलाम फरमा दे रहे कि मार आए तो मंजरन कत इल्ला वल कबर अफजा मिन, मैं एडा दश्तनाक नजारा कदे नहीं वेख्या जिड्डी दश्तनाक कबर है, अल्लाह। ते बाबा सोतरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते ने अल्लाह अहे उस्मान जहान दे जिक्र कबर थी नीर गड़ा वड गिरदे, उस्मान जियां दे जिक्र कबर थी नीर गड़ा वड गिरदे, 70,000 नू बख्शामल तां भी कबरों डरदे। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला नू शहीद ने ना शहीद हो गए, ते शहीद 70,000 की सिफारिश करेगा, एडा दर्जा अल्लाह ने दिता, ते कबर का जिक्र सुन के ते रोंदिया रोंदिया दी रीश मुबारक भिज जाती, अल्लाह। ते तीसरी घाटी क्यामत वाले दिन दी अल्लाह, यौमन अबूसं कम तरीरा, बड़ा ही औखा दिन, बंदिया के मथिया से वट पै हो गए, तिवड़िया चढ़िया हो गए, काफरां ते जालमां दा बुरा हशर होवेगा, मूह काले हो गए, धूड़ा पईया हो गए, अल्लाह। एडा सख्त आजाब के अल्लाह दे नबी नफसी नफसी पुकारन, रब्बे नफसी रब्बे नफसी, अल्लाह दे नबियां नू आप दियां उम्मतां भी भुल जाएगी, औलाद भुल जाएगी, आप दी जान दी पै जाएगी। लियुंज़िरा बासन शदीदन मिन लदुन, ये कुरान पाक अल्लाह के सख्त अजाब तो डराने वास्ते आया, ते ईमानदारा नू खुशखबरी देने वास्ते आया। पर केरे ईमानदार, अल्लाह
ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਕਰਤੂਤਾਂ ਚੰਗੀਆਂ ਨੇ, ਅਲਜ਼ੀਨਾ ਯਅਮਲੂਨਾ ਸਾਲਿਹਾਤ। ਇਮਾਨਦਾਰ ਵੀ ਦੋ ਕਿਸਮ ਦੇ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਤੇ ਦੀਨ ਇਸਲਾਮ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਮੋਮਿਨ ਦਾ ਇਤਲਾਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਮੋਮਿਨੀਨ ਆਖਿਆ। ਤੇ ਹਕੀਕਤਨ ਈਮਾਨ ਹੋਰ ਚੀਜ਼, ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਹਕੀਕਤਨ ਈਮਾਨ ਇਸਲਾਮ ਤੋਂ ਵੱਖਰਾ ਹੈ। ਇਸਲਾਮ ਤਾਂ ਹੈ ਕਿ ਤਸਲੀਮ ਕਰ ਲੈਣਾ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਹੈਗਾ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਸਾਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਜੀ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਸਿਵਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਬੰਦਗੀ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਨਮਾਜ਼ ਨੂੰ ਕਾਇਮ ਕਰਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਜੀ ਜ਼ਕਾਤ ਦਿਆਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਜੀ ਮੰਨ ਲਿਆ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੂੰ ਤੇ ਉਹਨੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨੂੰ ਤੇ ਕਿਤਾਬਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਨਬੀਆਂ ਨੂੰ ਤੇ ਤਕਦੀਰ ਨੂੰ ਤੇ ਮਰ ਕੇ ਉੱਠਣ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮੰਨ ਲਿਆ, ਬਸ ਜ਼ਬਾਨ ਨਾਲ ਜਿਹਨੇ ਇਕਰਾਰ ਕਰ ਲਿਆ ਉਹ ਮੁਸਲਮਾਨ। ਅੱਲਾਹ ਪਰ ਦਰਅਸਲ ਜ਼ਬਾਨੀ ਮੰਨ ਲੈਣ ਨਾਲ ਫੌਰੀ ਤੌਰ ਤੇ ਈਮਾਨ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ। ਪੇਂਡੂ ਆਏ ਦਿਹਾਤੀ ਜਾਂਗਲੀ ਆਖਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਆ ਮੰਨਣਾ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਮੂਮਨ ਬਣ ਗਏ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਅੱਲਾਹ ਐ ਮੇਰੇ ਹਬੀਬ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਖੋ ਕਿ ਲਮ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਅਜੇ ਮੂਮਨ ਨਹੀਂ ਬਣੇ, ਈਮਾਨ ਦਾ ਦਾਅਵਾ ਨਾ ਕਰੋ, ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਦਾਅਵਾ ਕਰ ਲਓ, ਇਹ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ। ਮੁਸਲਮਾਨ ਜੋ ਹੋ ਗਿਆ ਕਲਮਾ ਜੋ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ, ਕੁਲ ਲਮ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਬਲਾ ਕਿ ਨਕੂਲੂ ਅਸਲਮ ਨਾ, ਅੱਲਾਹ ਵਲੰਮਾ ਯਦਖੁਲ ਲੀਮਾਨ ਫੀ ਕੁਲੂਬਿਕੁਮ। ਇਸ ਪਾਰੋਂ ਵੀ ਅਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲਾਂ ਵਿੱਚ ਈਮਾਨ ਦਾਖਲ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਈਮਾਨ ਦਾਖਲ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਕਾਇਆ ਪਲਟ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਸਾਨੂੰ ਈਮਾਨ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਇਨਾਇਤ ਫਰਮਾਵੇ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ آیت مبارکہ پڑھی کہ فمن يرد الله به خيرا فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ۔ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਭਲਾਈ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਫਰਮਾ ਲੈਣ, ਵੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਭਲਾਈ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਫਮਈ ਯੁਰਿਦਿ ਅੱਲਾਹੁ ਬਿਹੀ ਯਹਦਿਯਹੂ। ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਇਰਾਦਾ ਕਰ ਲੈ ਨਾ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਹਿਦਾਇਤ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਤੇ ਫਿਰ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਕੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਜਾਇਦਾਦ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਲੈਂਡ ਲਾਰਡ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸੋਨੇ ਚਾਂਦੀ ਦੇ ਢੇਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੱਝੀ ਗਾਈ ਲਵੇਰੀਆਂ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਰੱਬ, ਨਹੀਂ, ਜਿਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਦਾ ਹਿਦਾਇਤ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਫਰਮਾਵੇ ਤਾਂ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਦਾ ਸੀਨਾ ਖੋਲ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਇਸਲਾਮ ਵਾਸਤੇ, ਉਹ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਦੀਨ ਨੂੰ ਇਸ ਪਰੋਂ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਦਾਦੇ ਇਸੇ ਦੀਨ ਉੱਤੇ ਸਨ, ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਦਾਦੇ ਵੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਸਨ ਤੇ ਮੈਂ ਪਿਓ ਦਾਦੇ ਦੀ ਲੀਹ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣੀ, ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਉਹ
अल्लाह दे दीन इस्लाम नू इस पर कबूल करता है कि यह अल्लाह का दीन है, इस तो बगैर खलासी नहीं होगी। अल्लाह यशराह सदरहू लिल इस्लाम, इस्लाम वास्ते अल्लाह पाक उनका सीना खोल देंदे ने। साबी आखन लगे जी हां ए पढ़ के आए ते फिर आपने फरमाया कि इन्न नूर इजा दाखल सदरन फसह, जिस दे सीने च नूर ईमान दा आ जाए ना उनका सीना फराख हो जाता है। अल्लाह वो इंसान वसीउल मशरब हो जाता है, फराख दिल हो जाता है, सीना अल्लाह उनका खोल देता है, सोनिया खसलता अल्लाह उन्हें सिखाता है, भैड़िया खसलता तो अल्लाह उसनू बचा लेता है। किनू जिंदे ते अल्लाह पाक हिदायत दा इरादा फरमावे वो अल्लाह दे दीन इस्लाम नू इस पर कबूल करता है कि अल्लाह दा दीन है। अल्लाह इस पर कबूल नहीं करता भी मेरे प्यो दादे दी ली है। अल्लाह जिस वेले नूर ईमान दा किसी दे सीने च आ जाए तो उनका सीना अल्लाह खोल देता है, फराख कर देता। साहबी अल्लाह पाक उन्हें सब ते राजी हो गए, आखन लगे कि हल्ले जाले का मिन आलम ही या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह दे रसूल दी कोई निशानी। अल्लाह सुभान अल्लाह, किवें पता लगे बे दे सीने च नूर ईमान दा आ गया। अल्लाह इस्लाम दे मैंने ने तस्लीम कर लेना, मन लेना, ते जिन्ने अजे मन्ने ही नहीं, तस्लीम ही नहीं कीता। अल्लाह ते नाफरमानी अजे ते छड़ी नहीं। अस्तग़फिरुल्लाह, ते दोवें ही कम कर लैंदा है, नमाज भी पढ़ लैंदा है ते अल्लाह दी नाफरमानियां भी कर लैंदा है, हज भी करया है ते लोगों नाल ठगियां भी मार लैंदा है। अल्लाह अकबर, आलम फाजल भी है ते भैणा भरावां दा हक भी मार लैंदा है। अल्लाह फिर फरमाया जिंदे सीने च नूर ईमान दा आ जाए ना फिर जिद नहीं करता। अल्लाह भी मैं सच्चा वो आपकी गलती नू गलती ना समझे, ये गल नामुमकिन। अल्लाह पूछया साहबा किराम ने कि या रसूल अल्लाह की निशानी है किसी शख्स की, असी मालूम करिए तो यकीन कर लीए भी इन्हें सीने च नूर ईमान का भी है। अल्लाह फरमाया नहीं तीन निशानियां, पहली निशानी अत्तजाफी अंदारुल गुरूर, धोखे दे घर कोलो किनारा कशी इख्तियार करता, धोखे दा घर किनू आखे दुनिया नू। अल्लाह पाक ने फरमाया औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, व मल हयातु दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, ए दुनिया दी जिंदगी निरी धोखा दे याद रखो और कुछ भी नहीं। व मल हयातु दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, तो इस धोखे के घर को किनारा कशी इख्तियार करता है तो की मतलब फिर खुदकुशी कर लेता है, माज अल्लाह या जींदा ही कब्र च पै जाता की करता है। किनारा कशी का मतलब यह है कि दुनिया तो मुतनफिर हो जाता है,
इथे उहदा दिल नहीं लगता। अल्लाह ते वो यकीन कर लैंदा है भी ये मेरे रहन दी थां नहीं, घर मेरा अवां। अल्लाह और फरमाया कि अद दुनिया सिजनुल मोमिन, ये दुनिया मोमिन वास्ते कैद खाना। अल्लाह कैद खाने च कैदी खुश रहता है। अल्लाह वो तो उड़ीकता रहता भी केड़े वेले मैनू मेरी खलासी हो तो मैं घरां नू जावां। दुनिया मोमिन वास्ते इस तरह ही, अद दुनिया सिजनुल मोमिन, ए मोमिन दा कैद खाना है। व जन्नतुल काफिर, काफिर वास्ते जन्नत, क्यों? कोई परवाह ही नहीं, मुर्का चरता फिरे तो भावे कुछ करता फिरे, मन मानिया कारियां ही है। अल्लाह वो अपनी मन मर्जी करता है, ख्वाहिश नफ्स के पिछे चलता है, अल्लाह पाक ते अल्लाह के रसूल नू हुक्मां नू ठुकरा देता है। वो आदा है कि बस बाबर बैश कोश के आलम दोबारा नेश, फिर इसे हाथे को पाओ ना मुड़के, खा पी लो तो मौज कर लो। अल्लाह अस्तगफिर, अल्लाह पाक फरमा दे अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, ज़ुय्यन लिल्लज़ीन कफरुल हयातुद दुनिया, दुनिया दी जिंदगी काफरां दे दिलां विच मुज़य्यन कीती गई है, ये काफरां नू प्यारी लगती है। अल्लाह ज़ुय्यन लिल्लज़ीन कफरुल हयातुद दुनिया, दुनिया की जिंदगी काफरां वास्ते मुज़य्यन की गई है, बड़ी प्यारी लगती है, उन्होंने अखां की ठंडक है दुनिया। अल्लाह वयस्खरून मिनल्लज़ीन आमनू, फिर गरीब ईमानदारां नू ठठे करदे ने। अल्लाह ईमानदार अल्लाह अक्सर करजाई होंदे ने, सुभान अल्लाह। नबी अलैहि सलात व सलाम वफात पा गए ते आप दी ज़रा यहूदियां दे घर जे गहने पई सी, अल्लाह कोई दाणा दा फका लिया होना, ज़रा उन्होंने देती भी सानू कोई शेर दाणे दा दे दो। अल्लाह ते जदो मियां साडा करजा देंगे उदो छुड़ा लेंगे, ते आप फौत भी हो गए। अस्तगफिर सुबहान अल्लाह, अल्लाह फका फकर नबी दी हालत पावे ताबे दारा। अल्लाह फका फकर नबी दी हालत पावे ताबे दारा, ते लज़त ज़ीनत दुनिया जानो हिस्सा है अशरारा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान रजीम, अस्तग़फिरुल्लाह। ज़ुय्यन लिल्लज़ीन कफ़रुल हयातुद दुनिया, काफरां वास्ते दुनिया की जिंदगी मुज़य्यन की गई है। वयस्खरून मिनल्लज़ीन आमनू, ईमानदारां नू ठठे करदे ने। वल्लज़ीन तक़ौ फ़ौक़हुम यौमल क़ियामा, ते जेड़े अल्लाह पाक तो डरदे ने वो उन्हां नालों बेहतर होणगे क़यामत वाले दिन। ते दुनिया का रिज़्क़ वेख के
ये मत ख्याल करो भी ये बड़े पागल है जी, बल्ले बल्ले रब दा फजल है देवते मेरे भाई, ते करूण ते किड्डा रब दा फजल होया पता जी। कारून दे खजाने दिया, खजाने दा ते हिसाब अल्लाह पाक नू पता है, उन्दिया कुंजिया दस बंदे रल के उन्दिया कुंजिया नहीं संचा सकते, सिर्फ कुंजिया। अल्लाह किड्डा अल्लाह का फजल। ते जिस वेले बगिया ते चढ़ के ना सुबह शाम निकलदा सैर वास्ते, ते दुनियादार वेह वेह के हसरत कर दे, अल्लाह है कटका कदे सानू भी रब एवें दे। ते जिस वेले अल्लाह पाक दी मोहलत पुजी, ते सने खजाने अल्लाह ने उस नूं नगेर दिता, ते फिर दुनिया तू ही कर दी, तौबा तौबा करन सारे, शुक्र है सानू अल्लाह ने जी दौलत नहीं दिती, ते नहीं तां असीं वी इहदे नाल जांदे। अल्लाह मेरे भाई, जिस शख्स दे सीने विच एक राई दे दाने जिन्ना फखर है ना, उहदे ते जन्नत हराम। इत्थे आजिज निमाणे मिसकीन बन के रहो दुनिया दे विच। अल्लाह मुसाफिर समझो अपने आप नूं, और ये यकीनी गल है कि ये मुसाफिर खाना है। ईमान दी निशानी की है, पहली निशानी है कि ईमानदार जड़ा ना जिन्हें सीने च नूर ईमान दा आ गया है, वो दुनिया तो मुतनफर हो जाए। अल्लाह أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها الله اے پکی گل ہے جڑے لوگ ساری ملاقات دی امید نہیں رکھدے اللہ پاک فرماتے ہیں جڑے لوگ میرے سامنے حاضری دا یقین نہیں رکھتے قیامت تے ایمان نہیں موت دے بعد گلیاں سڑیاں ہڈیاں دے زندہ ہون دا یقین نہیں ان الذین لا یرجون لقاءنا ورضوا بالحیات الدنیا دنیا دی زندگی تے بڑے خوش بڑے راضی نے سانو رب نے بہت کچھ دیتا ہے اللہ وطمانو بہا بڑے مطمئن دنیا دے بھی اتھے ہمیشہ رہنا جب اللہ اللہ پاک دی ملاقات دا یقین نہیں رکھ دے دنیا دی زندگی تے راضی قیامت تے یقین نہیں دنیا تے راضی نے بڑے مطمئن نے اللہ پاک دیاں نشانیاں تو غافل نے اینا دا ٹھکانہ جہنم ہے اولئک مآواہم النار کیوں بما کانوا یکسبون اینا دیاں کمائیاں دا بدلہ جڑا ایتھے بڑے دل لا کے لگا ہے تے دنیا نو آگ دی سمجھو کے دنیا نو ہی اپنا مطمع نظر بنایا ہے ان دی غرض صرف دنیا اللہ دنیا مل جائے سمجھے بڑا نصیبہ آ رہا ہے دنیا نہ ملے تو میں سمجھے میں بڑا میرے مقدر پیڑے نے میرے گھر وچ دودھ کوئی نہیں میرے گھر وچ لسی کوئی نہیں اللہ استغفر پہلی نشانی ایمان دی التجافی عن دار الغرور استغفر تے دوسری نشانی الانابۃ الی دار الخلود جس گھر وچ لوگ ہمیشہ رہن گے نا اس گھر دا انہوں شوق لگ جاندا
ਉਹ ਘਰ ਕਿਹੜਾ ਜੀ? ਜੰਨਤ। ਜੰਨਤ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਤੇ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਨਫ਼ਰਤ। ਅੱਲਾਹ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਹਿਣਗੇ। ਅੱਲਾਹ ਹਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਜੰਨਤ 'ਚ ਦਾਖਲ ਹੋ ਗਿਆ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਨਿਕਾਲਿਆ ਜਾਏਗਾ। ਤੇ ਦੋਜ਼ਖ ਵਿੱਚੋਂ ਲੱਖਾਂ ਮਖਲੂਕ ਸੜ ਬਲ ਕੇ ਕੋਲੇ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਨਿਕਲਿਆ ਵੇ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਨਾਲ। ਦੋਜ਼ਖ ਵਿੱਚੋਂ ਸੜ ਬਲ ਕੇ ਵੀ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਮਾਫ਼ੀ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਦਾਰੁਲ ਖਲੂਦ ਤਾਂ ਨਾ ਹੋਇਆ। ਦੋਜ਼ਖ ਨੂੰ ਦਾਰੁਲ ਖਲੂਦ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ, ਕਿਉਂ? ਇਸ ਪਰੋਂ ਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਮਖਲੂਕ ਬਖਸ਼ੀ ਜਾਏਗੀ, ਦੋਜ਼ਖ ਚੋਂ ਸੜ ਬਲ ਕੇ ਵੀ ਨਿਕਲੇ ਆਵੇਗੀ। ਲੇਕਿਨ ਜੰਨਤ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵੜ ਗਿਆ ਨਾ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲ ਸਕਦਾ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਨਿਕਾਲੇਗਾ। ਅੱਲਾ ਮੁਫਸਰੀਨ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਇਦਰੀਸ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਅਲਾ ਨਬੀਨਾ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਜਿਬਰੀਲ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਸੈਰ ਨਹੀਂ ਕਰਾਉਣਾ ਜੰਨਤ ਦੀ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਚੰਗਾ ਜੀ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮਿਲ ਗਈ। ਇਦਰੀਸ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਨੂੰ ਲੈ ਗਏ ਅਸਮਾਨਾਂ 'ਤੇ, ਜੰਨਤ ਦਾ ਸੈਰ ਕਰਾਇਆ। ਤੇ ਫਿਰ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਮੇਰੀ ਭਲਾ ਜਾਨ ਤਾਂ ਕੱਢ, ਕਿਵੇਂ ਤੂੰ ਜਾਣ ਕੱਢਣਾ? ਮੈਂ ਭਲਾ ਵੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਮੈਂ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਨੇ ਜਾਨ ਕੱਢ ਲਈ, ਕੱਢ ਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਪਾ ਦਿੱਤੀ। ਸੈਰ ਹੋ ਗਈ ਜੰਨਤ ਦੀ, ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾ, ਹੁਣ ਸੈਰ ਤਾਂ ਹੋ ਗਈ, ਹੁਣ ਜਾ ਵਾਪਸ। ਇਦਰੀਸ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਨੇ, ਯਾ ਅੱਲਾਹ ਤੇਰਾ ਵਾਅਦਾ ਨਹੀਂ ਵੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮਾਰਨਾ ਤੇ ਫਿਰ ਦੁਨੀਆਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਘੱਲਣਾ, ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਮੌਤ ਆ ਗਈ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਫਿਰ ਦੁਨੀਆਂ 'ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਘੱਲਣਾ, ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਤੇਰਾ ਵਾਅਦਾ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਜੰਨਤ 'ਚ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵੜ ਗਿਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਨਿਕਾਲਿਆ ਜਾਏਗਾ, ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਤੂੰ ਫਿਰ ਕੱਢਣਾ। ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਵਰਫਾਨਾ ਮਕਾਨ ਅਲੀਆ, ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਜੰਨਤ 'ਚ ਦਾਖਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਅੱਲਾਹ ਦੀਆਂ ਹਕਮਤਾਂ ਕੋਈ ਜਾਣਦਾ ਨਹੀਂ। ਅੱਲਾਹ ਜਿਹੜਾ ਜੰਨਤ 'ਚ ਦਾਖਲ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਨਿਕਾਲਿਆ ਜਾਏਗਾ। ਇਸ ਪਾਰੋਂ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਦਾਰੁਲ ਖਲੂਦ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਲੱਗ ਜਾਏ, ਸਮਝ ਲਓ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਨੀਰ ਨੂਰ ਇਮਾਨ ਦਾ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਦੇ ਦਿੱਤਾ। ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਨਫ਼ਰਤ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਜੰਨਤ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਲੱਗ ਜਾਏ, ਤੇ ਤੀਸਰੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਇਮਾਨ ਦੀ ਅਲ ਇਸਤਿਦਾਦ ਲਿਲ ਮੌਤ ਕਬਲ ਨੁਜ਼ੂਲ ਹੀ। ਅੱਲਾਹ ਮੌਤ ਅਜੇ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਮੌਤ ਦੇ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਉਹ ਮੌਤ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰੀ ਕਰਦਾ ਪਿਆ। ਅੱਲਾਹ ਉਹਦਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਖਰਚ ਬਣਾ ਲਵਾਂ ਆਖਰਤ ਦਾ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਉਹ ਆਖਰਤ ਵਾਸਤੇ ਕਰਦਾ। ਲੋਕ ਸਮਝਦੇ ਵੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਧੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਕਾਫਰ ਵੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਰੋਟੀ ਟੁੱਕਰ ਖਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਬਾਲ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਰੋਟੀ ਖਵਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਅੱਲਾਹ ਤੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਆਖਰਤ ਉੱਤੇ ਈਮਾਨ ਰੱਖਣ ਵਾਲਾ ਮੋਮਿਨ, ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਅਮਲ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਜ਼ਾਇਆ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਬਾਲ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਖਵਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਬੀਵੀ ਦੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਵੀ ਉਹ ਲੁਕਮਾ ਬੁਰਕੀ ਦਾ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਰੋਟੀ ਦਾ ਲੁਕਮਾ। ਫਰਮਾਇਆ ਸਾਰਾ ਹੀ ਸਦਕਾ ਲਿਖਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਅੱਲਾ ਕਿਉਂ? ਇਸ ਪਰੋਂ ਵੀ ਉਹ ਸਮਝਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੱਕ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਫਿਰ ਅਜਰ ਮਿਲੇਗਾ। ਇਮਾਨਦਾਰ ਨੂੰ ਹਰ ਗੱਲ ਦਾ ਅਜਰ ਮਿਲਦਾ, ਨੇਕੀ ਦਾ ਵੀ ਅਤੇ ਤਕਲੀਫ ਦਾ ਵੀ। ਜਿਹੜੀ ਤਕਲੀਫ ਆਉਂਦੀ ਦੁਨੀਆਂ 'ਚ, ਕੋਈ ਬਿਮਾਰੀ ਸ਼ੁਮਾਰੀ, ਕੋਈ ਗਮ ਫਿਕਰ, ਅਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਸਬਰ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਮੁਸੀਬਤ ਉੱਤੇ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਅਜਰ ਮਿਲਦਾ। ਅੱਲਾਹ ਮੋਮਿਨ ਤਾਂ ਹੀ ਚੁਭੇ ਜੇ ਕੰਡਾ,
मोमिन ताई चुबे जे कंडा खुद हजरत फरमावे एक गुनाह उस माफ होवे ते नेकी भी एक पावे। कंडे की कीड़ी भी अल्लाह जाया नहीं करना। अल्लाह सुभान अल्लाह। ते जरा 6 महीने मंजी ते प्यारिया उन्हों फिर किन्ना कुछ सवाब मिलेगा। मोमिन ताई चुबे जे कंडा खुद हजरत फरमावे एक गुनाह उस माफ होवे ते नेकी भी एक पावे। सख्ती गम दिलगिरी तंगी जो दुनिया विच सारी सख्ती गम दिलगिरी तंगी जो दुनिया विच सारी चरण गुना उना दे बदले ते एवे दुख बीमारी। नबी अलैहि सलातो सलाम फरमा दे ने जैसे अल्लाह पाक चाहे ना भी इनू मैं अजाब नहीं करना, ना कबरां च अजाब करना है, ना दोजख दा अजाब इनू देना है, ना कोई होर क्यामत वाले दिन इनू तकलीफ देनी है। तो अल्लाह पाक फिर उस मोमिन नू दुनिया से अल्लाह अजमायशों करता है, कदे बीमारी कदे गम कदे कोई फिक्र अंदेशा, इतों तक फिर जिसले गुनाह तो साफ हो जाता फिर मौत आ दी। अल्लाह अल्लाह पाक आता भी इनकी मैं सफाई इतने कर दिया ताकि मेरे को आवे तो फिर साफ पाक हो के आवे। फरमाया मोमिन का हाल अजीब है, ये हर पासों ही नेकी खटदा। जे अल्लाह नेमत देवे तो शुक्र करके नेकी लैंदा है, ते जे अल्लाह मुसीबत पावे तो सबर करके नेकी लैंदा। ते मुनाफिक ते काफिर वो हर पासों बड़ी बुराई खटदा है। क्यों? जे अल्लाह नेमत देवे तो ना शुक्री करदा है, बुरे कम्मां च खर्च करदा है। जे अल्लाह मुसीबत पा दे तो फिर बेसबरी करता है, फिर हाय लोगों मर गया मैं, रब ने मेरे ते कई कुरुपी उतार दीती है। अल्लाह अल्लाह पाक का गिला वावैला करता है ते ना शुक्रिया चू लिया जाता। अल्लाह मोमिन हर पासों नेकी खटदा है ते काफिर मुनाफिक हर पासों ही गुनाह ही खटदा है। अस्तग़फिरुल्लाह سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم। ए कुरान पाक कादे लिए आया है मेरे भाई। अल्लाह जाए लोग समझे भी ये तवीजा की किताब है कुरान, कोई आयत फड़ी कोल के पी ली, कोई आयत लिखी गल च पा ली, कोई लिख के छतरा टंग छी। अल्लाह ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أمانية سبحان الله। تے اللہ پاک فرماتے ہیں بھی میں کتاب آپ دے عذاب تو ڈراون واسطے اتاری لینذر بعثا شدیدا من لدنه ویبشر المؤمنین ते ईमानदारा नु खुशबरी दे दे। पर केड़े ईमानदार जेड़े नेक कम करदे, अल्लज़ीना यामलूनस सालिहात। फरमाया सही हदीस है नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी, फरमाया कुल उम्मती यदखुलूनल जन्नत, मेरी सारी उम्मती जन्नत में जाएगी। अल्लाह इल्ला मन अबा, पर जेड़ा वेर खड़ोवे उन्हें नहीं जाना। साहबा ने आखा जी यह कि बेवकूफ है जिन्हों आखिर जल जन तू आखिर मैं नहीं जानता, यह भी कोई है। फरमाया मन अतानी दाखल जन्ना, जेड़ा मेरी फरमाबरदारी करेगा वो जन्नत नू जाएगा। व मन आसानी फकद अबा, जेड़ा मेरी नाफरमानी करता है वो जन्नत से जान तो इनकार करता है। ये नहीं मतलब कि वो मुंह वाला मैं नहीं जानता, ये नहीं मतलब,
नाफरमानी करता है ना तो इन्हें मैंने नहीं कोई जन्नत से जान तो इनकार करता। अल्लाह अकबर। मैं पूछना ही मेरे भाई दसो ईमानदारी नाल दसो कि दाढ़ी मुनावनी है फरमरदारी है कि नाफरमानी है। ते नाफरमानी सिर्फ हजरत मुहम्मद दी के सारे नबिया दी 1,24,000 नबिया दी नाफरमानी ते साढ़े उलमा खप गए बेचारे वादा करते करते शिरक दी तरदीद अल्लाह तौहीद दा बयान ते मौलाना इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह वो फरमा दे दाढ़ी मुनावनी भी शिरक है। तुसी आने भी खोरे असी कबरां दी पूजा नहीं करते जे असी मेलियां ते नहीं जाते जे असी चढ़ावे नहीं चढ़ाते बड़े असी मोबाइल अल्लाह ये दाढ़ी मुनावनी शिरक क्यों है? इस परों के मुशरकां दी खसलत है। वैन अता तुमूहुम फैन्नकुम लमुशरिकून जे मुशरकां दी पिछे लगोगे ना तो तुसी भी मुशरक उन्होंने कोई खसलत अपनाओगे। ऐसे परों ही परदादा जी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि गाना शेरा रस्म कुफर दी ते काफर बनन वाला अल्लाह उन्हों दी रस्म जी कोई शख्स अपनांदा है ते उन्हें प्यार करदा उन्हों दी रस्म नाल ते फिर काफरां दे सिरां ते कुछ सिंघ हुंदे खसलता नाल ही मोमिन बनदा ते खसलता नाल ही काफर बन जाता है। अस्तगफिरुल्लाह अल्लाह अकबर। अमल से जिंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी ये खाकी अपनी फितरत में ना नूरी है ना नारी है ये खाक दा पुतला अल्लाह ये नेक काम करेगा तो जन्नत नु जाएगा बुरे काम करेगा तो दोजख नु जाएगा। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया साहबा किराम नू के जितनिया नेक खसलता जन्नत नू लियान वालियां वो मैं सब तुहानू दस दित्तियां जितनिया बुरियां खसलता दोजख नू लियान वालियां उन्हां तों मैं मना कर दिता है वो भी तुहानू दस दित्तियां। अल्लाह अकबर। मेरे भाई गिटियां तो हेठा कपड़ा छड़ना जान के ते या सुस्ती नाल लापरवाही नाल अल्लाह ये किन्ना को गुनाह है। अल्लाह नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जड़ा फखर नाल छड़दा है ना उन्दे वेले तो अल्लाह पाक ने तकना ही नहीं रहमत दी नजर ही नहीं करनी उन्दे उत्ते ते जे भुल चुका अल्लाह माफ फरमांदा है ते सुस्ती क्यों कीती जाए। बुखारी शरीफ दी हदीस है बुखारी शरीफ दी अल्लाह असी तो सुनिया ना कुरान पाक ने दसिया भी कारून बड़ा ही दौलतमंद सी सरमायादार ते फिर उन्हें तकबर भी आ जाता है मुल्त पुजी तो अल्लाह पाक ने नगेर दिता बाकी वो बड़ा जालिम सी गरीबा मिशकीना का हक मारता सी माल की जकात नहीं सी देंदा ते एक पहलियां उम्मतां दे विच एक शख्स सिर्फ उन्हें की काम किया तकबर जड़ा है ना भावे गरीब आदमी हो तकबर करेगा तो भी तकबर आले नाल दा ही एक चादर उन्हें तेड़ बनी एक मोढ़े ते लई ते फखर नाल टुरिया गिटिया तो हेठा चादर छड़ के फिर की होया फखसब अल्लाह बिल अर्ज अल्लाह ने उन्हें जमीन ने घेर दिता सिर्फ गिटिया तो हेठा चादर छड़न नाल अल्लाह नू उन्दी टोर पसंद नहीं आई ते मुसलमान दी टोर भी ईमानदार वाली होनी चाहिए। अल्लाह वला तमश फिल अर्ज मरहा रब दी जमीन च आकड़ के न टुणी इन्नक लन तखरिक अल अर्ज वलन तबलग अल जिबाल तूला
हड्डियां चुक के टुरेगा ना तो पहाड़ा नहीं तो वपड़ सकता। जे फखर नाल टुरेगा तो कोई जमीन तो पाड़ नहीं चीर नहीं सकता। अस्तग़फ़िरुल्लाह। मेरे भाई गिटा तो हेठा चादर छड़ के टुरिया तो जमीन च निगर गया। फवयत जल जलो इला यौमिल क़यामा, क़यामत तक वो थले थले टुरे जाता। असी ना साढ़े नजदीक ए कोई गुनाह, ना दाढ़ी मुनावनी कोई गुनाह, ना कोई तंबाकू पीना गुनाह, अल्लाह अकबर, ना साढ़े सूद भी गुनाह कोई नहीं। सूद हुकूमत आई है और पाकिस्तान दे पाकिस्तानी, अल्लाह अकबर, बराय नाम मुसलमान, अल्लाह अकबर, अस्तग़फ़िरुल्लाह। प्यो है डाकू ते मां कंजरी ते पुत्र दा नाम मासूम अली शाह, अल्लाह अकबर। ए पाकिस्तान, सारे जहान दियां खराबियां ते ना पाकिस्तान, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। बरअक्स निहंद नामे जंगी काफूर, अल्लाह अकबर। हबशी काले रंग दा हबशी, अल्लाह दी मखलूक है तो उहदा नां रख दिए सफेदा। जो लोग हसणगे ना भी काला रंग सफेदा सफेदा खाते ने। अस्तग़फ़िरुल्लाह। माज़ अल्लाह। मेरे भाई वेख लो दुनिया च की बनया, ये सब साढ़े गुनाह दी शामत। अल्लाह पाक फरमा देने के गुनाह दियां माफिया मंगो, तौबा करो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा। पर अल्लाह दी तौफीक तो बगैर नहीं, तौबा दी तौफीक भी नहीं मिलती। दाढ़ी साफ, मुछा भी साफ, ते उंज नमाजी। किसी ने आखिया डॉक्टर साहब तुम दाढ़ी रख लो, नमाजी बंदे हो तुम। अल्लाह ए जी, मैं अल्लाह पाक नाल वादा कीता है जो मैं हज करन गया ना तो दाढ़ी रख दिया दिता। सुभान अल्लाह, हज करके आ गए, हज करन तो पिछे भी कुछ 10 साल लंघ गए, तो उही अल्लाह का बंदा जिन्हें आख्या सी ना भी डॉक्टर साहब दाढ़ी रख लो, उन्हें डॉक्टर साहब वादा याद है हज होगी कि नहीं। हाँ ठीक है ठीक है, मैंने याद निकल गया, भज गया भी उन्होंने शर्मिंदा करेगा भी मैं वादा किया भी मैं दाढ़ी रखते आवगा, वो वादा भी पूरा नहीं किया। अस्तग़फ़िरुल्लाह। मेरे भाई नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत ते हजूर की चाल ते हजूर का चाल चलन, अल्लाह नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नत खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन अउज़ु अलैहा बिन नवाजिस। मेरी सुन्नत ते मेरे खलीफा की सुन्नत नु चक मार के ना ऐ मजबूत पकड़ो के छुटे ना, अल्लाह ते फरमाया जे मेरी सुन्नत नू किसे ने छड़ दिता जाया कर दिता, मन जया सुन्नती हुर्रमा अलैहि शफाती यौमल क़यामा। जिन्ने मेरी सुन्नत नू जाया कीता मेरी सिफारिशों के वास्ते हराम है क़यामत वाले दिन, मैं नहीं उनकी सिफारिश करता। दाढ़ी सुन्नत के मुताबिक मेरी तहकीक के मुताबिक एक मुठ तो छोटी नहीं करनी चाहिए, एक मुठ दाढ़ी रखनी चाहिए है। ते जे कोई थोड़ी थोड़ी निशानी कर लेता है, अल्लाह अकबर, ते फिर भी कुछ चेहरा चलाउंदा कुछ मालूम होता भी ये मुसलमान वाला, लेकिन ये भी सुन्नत के खिलाफ। मनाना जड़ा है वह तो फिर अल्लाह ताला पढ़ा देवे,
किसे सुन्नत नू भी नबी अलैहि सलात सलाम दी सुन्नत नू हकीर नहीं समझना चाहिदा। ते अल्लाह पाक फरमांदे ने सहाबा किराम नू भी मेरे हबीब दी मजलिस विच तुहाडी आवाज भी नबी दी आवाज नाल उच्ची नहीं होनी चाहिए। क्यों? अंतहबत आमालकुम अंतुम ला तशुरून, मतलब तुहाडे अमल ना जाया हो जाए। अल्लाह, मेरे हबीब दी आवाज नालों किसी दी आवाज उची नहीं होनी चाहिए। अल्लाह, ते साडा की हाल है भी चिट्टी नंगी ना फरमानी ते फिर छड़नी भी नहीं। अल्लाह, ते ईमानदारा दी निशानी है कि लम युसिरू अला मा फालू, को गुआ गलती कर बैठ ना तू ते जिद नहीं कर दे, फौरन तौबा कर दे। ते जरा बचपन तो लैके शुरू होया दाड़ी मुनावनी जवानी की उम्र तो बुढ़ा हो गया, कबर च लत्तां हो गई। अल्लाह, ये फिर इसरार नहीं, उंज नमाज भी पढ़ता। मेरे भाई, ते नमाज पढ़ी ते नमाज दे उत्ते दिल विच अपने खुशफहमी बना ली भी मैं नमाजी हाँ। ते अल्लाह पा फरमाना नमाजी भी दो किस्म दे ने। अल्लाह अकबर, एक नमाजी जन्नत उल फिरदौस नू जानगे ते एक नमाजी वैल नू जानगे। फवैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीन हुम अन सलातिहिम साहून, उन्होंने पता ही नहीं कि नमाज की पढ़ने। ते जिंदी नमाज कबूल हो गई उनकी नमाज मेरे भाई छोटे वड्डे सारे गुनाहों तो डक देनी। इन सलाता तनहा अनिल फहशाए वल मुनकर, ते जिंदी नमाज बुरे कमां तो हटकदी नहीं उन्हूं। अल्लाह अकबर, तो फरमाया लम यज़दद मिन अल्लाह इल्ला बुदन, वो अल्लाह पाक तो दूर ही हो जाएगा, नेड़े नहीं हो सकता। फिर वैल नमाजिया कारण हो जो गाफिल है नमाजो, न चंगे वक्त नमाज पढ़न न तलब जमात राजो, न मन तरफ नमाज ख्याल न हाजिर करन दिलानू, माने पढ़न नमाज जरूरी लाजिम सब लोकान। अल्लाह, हर मुसलमान मर्द और बच्चे बुढ़े उत्ते फर्ज है कि नमाज दे माने सीखे ते सोच समझ के नमाज पढ़े, वरना वरना फिर वो फवैलुल लिल मुसल्लीन जो बन जाए। ऐसे नमाजियों वास्ते वैल, वैल की है बाद वाला माँ फरमाने ने, वो जन्म दी एक वादी है वैल है, और वो किन वास्ते? नमाजियों वास्ते। अस्तग़फिरुल्लाह, अल्लाह पाक सानू हिदायत फरमा, अल्लाह तौफीक देवे, ते अल्लाह पाक सानू जहन्नम दे अजाब तो, कब्रां दे अजाब तो, दुनिया दे फितने तो, काले दज्जाल दे फितने तो अल्लाह सानू बचावे।